एक बार तुर्कियों ने ग्रीस के लोगों पर आक्रमण किया और इस आक्रमण में लड़ाई के दौरान तुर्कियों के पास बुलेट्स खत्म हो गई। उन्होंने बुलेट्स पाने का एक नायाब तरीका निकाला और उन्होंने ग्रीक लोगों के एक पवित्र मंदिर पार्थेनॉन के खंभों को तोड़ना फोड़ना शुरू कर दिया ताकि उन्हें गोलियां मिल सके। और इसका असर ये हुआ कि ग्रीस के लोग इस बात से काफी ज्यादा बौखला गए और वास्तव में उन्होंने तुर्की आक्रमणकारियों के पास गोलियों का पैकेट भेजा और उसके साथ उन्होंने एक नोट भी भेजा जिसमें लिखा हुआ था कि ये रही तुम्हारे लिए गोलियां और मंदिर के खंभों को नुकसान पहुंचाना बंद करो। और हिस्ट्री से जुड़े ऐसे और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा।